हाय दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको दिखाएगा लेज़र कटिंग से एनग्रेविंग, मार्किंग एंड कटिंग दोनों कैसे करते हैं। लाइक एनग्रेविंग और मार्किंग इज़ द सेम टर्म और कटिंग। कई लोगों को बेंडिंग ऑपरेशन करना पड़ता है, बैच कोड लिखना पड़ता है या कंपनी का लोगो लगाना है, तो आप साइमल्टेनियसली मार्किंग कर सकते हैं और उसके बाद उस पीस को काट सकते हैं। जैसे हमने छोटा सा ये टेस्ट पीस बनाया है, इसमें जो पहला ऑपरेशन आपका दिखाया जा रहा है ये एनग्रेविंग का रहा है। यू कैन सी एनग्रेविंग का पिंक कोड चुना है हमने, कलर कोडिंग अलग हो जाती है, इसमें थोड़ा पावर लो लिया जाता है। एनग्रेविंग करने के बाद हम इसको पूरा शीट से डिटैच करेंगे, अलग करेंगे। आप जिनके पास भी लेज़र कटिंग मशीन है, इस फीचर को अपने फ्यूचर ऑपरेशंस के लिए बैच कोड या बेंडिंग ऑपरेशंस करने या कुछ अपना लोगो लगाना है, कुछ बैच नंबर, पार्ट नंबर लिखना है, तो एनग्रेविंग फीचर से आप साइमल्टेनियसली कर सकते हैं। आप देखते रहिए तसल्ली से, ये पावर कम करके एनग्रेविंग करी जा रही है। ये पूरा गौतम बुद्धा का पिक्चर है, आप देख पा रहे हैं, ये एनग्रेविंग हो रही है। ये थोड़ा सा हमने रस्टेड शीट ली है जस्ट फॉर डेमोन्स्ट्रेशन। अब ये कटिंग ऑपरेशन हो रहा है, होने के बाद हियर इज़ द फाइनल प्रोडक्ट। थैंक यू, सब्सक्राइब अस एंड लाइक अस। हैव अ ग्रेट टाइम अहेड। बाय बाय।